बोलेंगे गंगा मैया की इज्जत इज्जत ये 1 2 3 4 जंप रस्सी पकड़ के अगर रस्सी पकड़ने फ्लो काफी है हाँ स्विमिंग करो चलो आप भी रस्सी पकड़ के हाँ गुड चलो आप भी आ जाओ इनके साथ चलिए भाई चलिए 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 इधर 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 1 2 3 go jump या चलिए आप भी अरे कूद रहे हैं ये प्रधान है रिलैक्स चलो आ जाओ सारे इस पे आ जाओ है तो ये बोट छोड़ दो बोट पकड़ लो वाली बोट छोड़ो हाँ या गुड आ जाओ भाई आप भी आ जाओ इस पे सारे आ जाओ बोट को पुश करो आप भी आ जाओ और दूर जाओ इसके नीचे नहीं आने दूर जाना है बोट से जैसे इसके नीचे आते रहोगे फिर पकड़ो पीछे छोड़ दो बोट छोड़ो स्लाइड हो जाओ है आपके हेड सपोर्ट के लिए टूल दिया गया है स्लाइड हो जाएगा Go forward now.
One, two, three, go jump. One, two, three, go jump. चलो नेक्स्ट ये रस्सी दे दो उनके पास, रस्सी फेंको वहाँ, ये रस्सी पकड़ो लंबी लेके जाओ। चलिए नेक्स्ट, चलिए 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 चलो कोई भी चले जाओ। नहीं रस्सी छोड़ दो, आप वहीं जाके पकड़ लो। अरे कुछ नहीं होता यार, चलो हो चुके हैं। चलो नेक्स्ट, मारो यार। अरे कुछ नहीं होता है, चलो मारो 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 जल्दी। भाई तुमने उसकी स्क्रीन ही बेकार कर दिया यार। चलो 1 2 3 गो जंप। स्विमिंग करो, इधर इधर स्विमिंग करो। नीचे के लिए स्विमिंग करो है गाइस, नीचे के लिए स्विमिंग करो। ये वाली रोप में ये नहीं पकड़ना, वो पकड़ना है। स्विमिंग करो सारे नहीं, ऊपर के लिए आगे नहीं है, ज्यादा आगे नहीं। ऊपर से कहाँ, ऊपर से कहाँ, ऊपर से जैसे मर्जी कूदो यार। 1 2 3 गो। अरे रस्सी पकड़ के रखना।
ऊपर क्या करते हैं आप? अरे वो तो कूदने आया यार, तुम वही हो चलो। पकड़ के रखो, अरे इधर आओ यार इसमें। जाओ उनके साथ, जाओ पीछे पीछे जाओ उनके साथ। ए बेजी वो पीछे जाओ उधर। मारो जो सामने रैपिड आ रहा, नेक्स्ट रैपिड ने बटन गंगा मैया की पूरी वेट पैडल पे देना है। जो पानी में गिरा उसके पास ब्लैक मनी है। चलिए सारे खड़े हो जाइए, खड़े हो जाइए, खड़े हो जाइए, खड़े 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 बाहर की तरफ अपने अगल बगल में लॉक करो। जैसे मैं और खड़े, बस वेट रखना पैडल के ऊपर ताकि आप बाहर न गिरो। पैडल पे वेट दो, पैडल पे सारे। मैया की
the forward. Go forward. Time loudly, Ganga Maiya ki! Hip hop! Hip hop! Hip hop! All back, pedal now. Pedal back. Baby rapid.
पकड़ गया, रोप कोई नहीं छोड़ेगा। चलिए ये वाली रोप, साइड वाली रोप, साइड वाली रोप पकड़ गया एंड गो जंप। चलिए 1 2 3 गो जंप। मारो मारो, फिर रैपिड से पहले ऊपर आ रहा है, रैपिड खत्म हो जाएगा फिर। चलिए प्रधान, चलो चलो, सब आ रहे हैं यार। चलिए प्रधान आप भी जाओ जाओ। अरे कुछ नहीं होता, माउथ क्लोज। अरे जाओ, फिर रैपिड खत्म हो जाएगा, रैपिड। दोनों एक साइड आ जाओ। आप नहीं जाना है, आप नहीं जाना, ऊपर आना है। मैं जंगली बकरी बताऊंगा, जंगली बकरी देखो, अरे ये देखो ना सामने कपूर के बगल में। अरे पूरा पूरा नहीं दिख रहा आपको? देखो पूरा पूरा। चलो भाई खींचो इनको है। चलिए आ जाइए ऊपर। ऐसे नहीं है, रोक दबाओ। चलो उनको भी लो, दबाओ दोनों एक से। पानी में फेंक दो, आगे वाली रस्सी पानी में फेंक। बाकी लोग बैठ जाओ, फिर एक एक भाई ऐसे में चोट लग जाएगी। चलिए खड़े हो जाइए। 1 चलते रहो मदद करते रहो। वो वाली रास्ते से आ जाओ है, फ्रंट में। 1 2 3 गो जंप। चलो नेक्स्ट। सारे रस्सी पे आ जाओ है, रस्सी कोई नहीं छोड़ेगा। वहीं लेटे रहना, लेट जाओ आराम से, स्लाइड हो जाओ सारे, स्लाइड हो जाओ सारे। है सारे वो टू साइड आ जाता है यार, सब आ रहे उधर। डर लगाने के लिए पीछे रहो, पीछे पीछे, इसके नीचे नहीं, ऊपर ऊपर वाली सीढ़ी है वही रहो, लास्ट है। मजे लेते रहो पानी में, ऊपर आना तो कोशिश करो। क्या बनने? पड़ जाओ। अरे फेस दिख ही रहा है यार। चलो 1 2 3 गुड जंप। रस्सी पकड़ के रखो बदर, रस्सी नहीं छोड़ना है, पकड़ के रखो। आप लेटे रहो पानी में, लेटे रहो सारे।
यार तुम ऊपर जाओगे भाई फिर खत्म हो जाएगा इतना, इससे अच्छे लेटे रहो वहाँ, फिर आगे जाके ऊपर आने फिर। ज्यादा नहीं भाई, ज्यादा नहीं। बीमार है क्या बोल रहे, दोबारा छलांग मारने। थोड़ा सा आगे जाएंगे, जहाँ लोग है ना वहाँ पर ऊपर आना है। वो 2 लोग दिख रहे जो वहाँ पर ऊपर आना है, उसके बाद रैपिड है। नहीं नहीं, हेलमेट नहीं निकाल, ना हेलमेट निकालना ही नहीं है, यहाँ चेकिंग होता है। जाओ चलिए 1 2 3 गो जंप। रस्सी पकड़ के रखो। करके ये देखो 2 जंगली बकरी दिख रहा है सामने। भाई रस्सी नहीं छोड़ना है, बाद में आगे बह जाओगे। हेलो आपके बगल के कमर गाइस, जो सामने रैपिड आ रहा, लास्ट रैपिड है, रैपिड बाय बाय है। ये टाइम लाउडली गंगा मैया की, लेट्स गो फॉरवर्ड। एक साथ थोड़ा बॉडी झुकाइए आगे से पीछे। चलिए चलिए फॉरवर्ड, फॉरवर्ड कीजिए भाई, फॉरवर्ड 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 भाई, फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड। भाई फॉरवर्ड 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 फॉरवर्ड। गाइस, 3 टाइम बोलेंगे लाउडली गंगा मैया की।